तो गाइस मैं कल बाजार गया था, वहां मुझे एक भिखारी दिखा। वो भिखारी मुझे देख कर हंस रहा था क्योंकि मैं उससे ज्यादा गरीब दिख रहा था वहां, उससे ज्यादा। तो भी उस तरीके ने मुझसे पैसा मांगे, मुझसे है। मैं ठहरा दिमागदार, सामने ही कबाड़ी की दुकान थी, मैंने उसका कटोरा 20 रुपए में बेच के उसे दे दी 20 रुपए। सुतरी का लाल पीला हो रहा, तब से बदुआ दे रहा है कि भाई ये तेरा ये हो जा, तेरा खड्डा बढ़ जा, तेरा ये हो जा। ये रेपटे में धरती चाटता फिरेगा साले। एक तो 20 रुपए दिए तुझे और मेरे पास तो खुद के पास जहर खाने को पैसा ना।